सब्सक्राइब करते समय बेल आइकन जरूर दबा देना। ऐसा करने से आप मेरी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले पा सकेंगे। हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, जब भी हमें हिचकी आती है तो हमारे आसपास के लोग कहते हैं कि जरूर आज तुम्हें कोई याद कर रहा होगा। क्या हिचकी आने पर हमें सच में कोई याद करता है? अगर नहीं तो फिर हमें हिचकी क्यों आती है? हिचकी आने के लिए हमारी साइंस ने जो कारण बताया है उसके अनुसार हमारी छाती और पेट के बीच एक डायफ्राम होता है। यह डायफ्राम एक पिस्टन की तरह काम करता है। जब भी हम सांस के द्वारा हवा अंदर लेते हैं तो यह डायफ्राम नीचे चला जाता है और हमारे पेट को दबाता है, जिसके कारण सारी हवा हमारे फेफड़ों में भर जाती है। और इसी प्रकार जब हम सांस को बाहर की ओर छोड़ते हैं तो यह डायफ्राम ऊपर की ओर आता है, जिसके कारण फेफड़ों में भरी हवा बाहर निकल जाती है। यानी कि सांस लेने और बाहर छोड़ने के दौरान यह डायफ्राम एक पिस्टन की तरह ऊपर नीचे होता रहता है। कभी कभी पेट में गैस या फिर एसिडिटी होने के कारण यह डायफ्राम सिकुड़ जाता है। ऐसे समय में फेफड़ों में जाने वाली हवा को प्रॉब्लम होने लगती है। इसी प्रॉब्लम के कारण हवा एक आवाज पैदा करती है। इसे ही हम हिचकी आना कहते हैं। अगर आप जरूरत से ज़्यादा खाना खा रहे हो या फिर अपना खाना पीना तेजी के साथ कर रहे हो, ऐसा करने से भी आपको हिचकी आ सकती है। यहाँ पर आपके मन में एक सवाल चल रहा होगा, जो है क्या हिचकी को किसी भी प्रकार से बंद किया जा सकता है? इसका जवाब है हाँ। अगर आप हिचकी आने पर ठंडे पानी पी लेते हैं तो हिचकी रुक जाती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि ठंडे पानी के प्रभाव से यह डायफ्राम सामान्य रूप से ऊपर नीचे गति करने लगता है। अब आप समझ गए होंगे कि हमें हिचकी क्यों आती है और हिचकी आने पर हमें क्या करना चाहिए। दोस्तों, मैं फेसबुक और इंस्टाग्राम पर रोज एक्टिव रहता हूँ। अगर आप मेरे साथ वहाँ पर भी जुड़ सकते हैं। अब आप ऑडियो के साथ फ्री में किताबें सुन सकते हैं। 1 महीने के लिए 2 किताबें फ्री। लिंक इन द डिस्क्रिप्शन।